guys, what's up and welcome back to our channel Escape with BJ. I'm Vibhuti. And I am Jesu. And we make travel and food vlogs. So guys, today we are taking to you the capital city of Himachal Pradesh, which is Shimla. Sabki favorite destination, Shimla. So in case you want to visit Shimla, you can take a bus from Delhi or Chandigarh, ya fir aap train le sakte ho Kalka tak aur wahan se aapko local bus ya fir toy train leni padegi Shimla tak. और इफ़ यू वॉन्ट टू इन्जॉय द स्कीनिक व्यूज, आप हमारी तरह कार से आ सकते हो, टैक्सी ले सकते हो और जूम कार कर सकते हो. एंड गाइज, द रोड कंडीशंस आर प्रीटी गुड, सो डोंट हेजिटेट इफ यू वॉन्ट टू कम बाय योर ओन कार. सो आप इंजॉय कर सकते हो राइड बहुत अच्छे से, जो कि मैं करता आ रहा हूँ. सो प्लीज इंजॉय इट एंड डू प्लान इट. अभी बहुत ज्यादा ठंड हो रही है, मतलब बहुत चिली सा वेदर हो रहा है. सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स स्टार्ट फॉर शिमला एंड आपको थोड़ा व्यूज भी दिखाते हैं एंड शिमला दिखाते हैं. सो चलो लेट्स गो. जेसू अच्छे से गाड़ी का मिरर और ग्लास साफ कर रहा है, बिकॉज ऑफ कोर्स रिकॉर्ड करने के लिए इट इज प्रीटी इम्पोर्टेंट. And I am freezing like anything. I am shivering. Just look at the view behind me. कितनी अच्छी roads हैं. And just look over here. पीछे mountains ही mountains. So we are having a lot of fun. Yes, Jesu, come on. चलो बस हो गया. चलो हो गया. Let's go. गाइज, अगर आप अपनी कार से आ रहे हो तो आप यहाँ पे पार्क कर सकते हो. यहाँ पे देर इज़ अ बस स्टैंड एंड यहाँ पे बहुत अच्छी पार्किंग है. एंड लेट मी शो यू द व्यू फ्रॉम हियर. सच अ नाइस वैली व्यू, जस्ट टेक अ लुक एट इट. इज़न्ट इट कूल? So, chalo, let's go. It's getting quite cold over here right now. तो हम थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा जल्दी आ गए हैं एंड नथिंग इज़ ओपन.
एंड द फर्स्ट स्टॉप इज डेफिनेटली गोइंग टू बी ब्रेकफेस्ट बिकॉज बहुत ज़्यादा भूख लगी है हमें. सो लेट्स गो एंड फाइंड अ प्लेस विच इज़ ओपन राइट नाउ एंड हैव अ ब्रेकफेस्ट. Done with our breakfast guys and right now just walking towards the ridge. It's very famous place over here, the most important and most famous place. Yes, so we are going towards there and let's enjoy the view. Hamare is side mein puri valley hai and it's very pretty. So guys, this is the center of Shimla. Basically, it's called Ridge. और आप जैसे देख सकते हैं मेरे पीछे the most and famous church, the Christ Church is there. और ये एरिया इतना बड़ा है, यहाँ पे सारी जनरली जितनी भी परेड्स होती हैं आर्मी की या और भी जो इनके फेस्टिवल्स होते हैं या लोकल कल्चरल फेस्टिवल जो भी होते हैं वो सब यहीं पर ही होते हैं. आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा बड़ा है. So you get a panoramic view of the ridge. Just take a look at it. So guys, on my left hand side you can see the famous Christ Church of Shimla and on my right hand side there is a famous Shimla library. All have a British architecture because ye Britishers ke time mein I think banaya gaya hai and they both look really good. I
आज तो बड़े बैड मैन और बैड वुमन हो रहे हैं हम. सो इन केस यू नीड सम सेविंग, वी वोंट बी कमिंग टुडे बिकॉज आज तो हम शिमला घूम रहे हैं. Guys, we are right now in our ropeway directly towards the Jhaku temple, which is a Hanuman ji's temple. So, हम दोनों बहुत excited थे basically इसमें rope way में बैठने के लिए and to see the view कैसा होता है. So, let's check it out. See, look at that. How are you feeling, Vibhu? I'm really excited to look at the views because मैंने बहुत सुना था कि यहाँ से views बहुत अच्छे आते हैं. So yeah, look at it. कितना अच्छा view आ रहा है side में valley का. Exactly. Isn't it? Look over here. Fantastic from the ropeway. आपको बहुत सारे लोग बोलेंगे हमारे साथ कार में आ जाओ, पैदल आ जाओ, but take a ropeway if you want a good view. Finally reached at Jhaku temple and behind me you can see Shri Hanuman ji ki lambi si murti. This is 108 feet tall and this was built in 2010. It's very famous over here guys. So agar aap Shimla aa rahe ho to make sure you visit Jhaku temple. It's a must visit. Behind me is Jhaku Mandir, जो कि हनुमान जी का मंदिर है. एंड द हिस्ट्री बिहाइंड दिस प्लेस इज कि जब हनुमान जी संजीवनी पर्वत लेने के लिए जा रहे थे तो यहाँ जाखू के पर्वतों में वो रुके थे उसका रहस्य जानने के लिए. सो इट्स अ प्रीटी फेमस प्लेस और यहाँ पे लोग कहते हैं कि आप जो भी मांगोगे वो आपको मिल जाएगा. सो हम भी मांग लेते हैं कुछ ना कुछ. लेट्स होप हमें मिल जाए. तो चलिए चलता है. Thank you.
So finally done with Jakku Temple. It was really fun, but be aware of monkeys. There are lots of monkeys over here. And if you are carrying any food or valuable items, then please take extra precautions. Rest, it's a good place. And there are like two mandir hain yahan pe. Ek Jakku Temple hai aur ek aur temple hai niche. जो आप जाके देख सकते हैं, तो मेन तो Jakku Temple है हनुमान जी का. सो मेक श्योर वेन एवर यू आर इन शिमला देन इट्स अ मस्ट प्लेस बिकॉज इन शिमला अपार्ट फ्रॉम माल रोड इट इज द सेकंड. मुझे भी है ना? यस बहुत सारे मंकीज देखने को मिले है ना. बहुत सारे डरावने वी सॉ मंकी जो फोन लेके भाग गया. हां एग्जैक्टली. अपना फोन अपने पास रखना, संभाल के अपनी पॉकेट में, हमारी तरह वीडियो या फोटो मत लेना. चलो सर ये जीरा कष्ट कर. हां जी. Strolling in the streets of Shimla और बहुत अच्छी अच्छी सी हवा चल रही है. Now we'll go back near the mall or ridge. Let's see वहाँ पे कुछ explore करते हैं. Thank you.
शिमला आते हैं तो बहुत ही अमेजिंग वैली व्यूज देखते हैं। वहाँ पर बहुत स्लो भी चलती है ट्रेन, इसका एक अलग ही एक्सपीरियंस है। बेसिकली टिकट्स IRCTC पे ही मिलते हैं, नॉर्मल नॉर्दर्न रेलवे के अंडर में आता है। तो प्लीज़ इफ़ यू आर गेटिंग ए चांस देन डू ट्राई दिस। गाइज यहाँ से शिमला का व्यू बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सा है और बेसिकली 5-10 किलोमीटर्स पहले ही है शिमला से। सो वाइल कमिंग टू शिमला तो मेक श्योर कि राइट हैंड साइड पर पड़ेगा, सो यू कैन हैव अ स्टॉप ओवर और यहाँ से व्यू बहुत ही अच्छा सा है। लेट मी शो यू अराउंड। So for lunch we have ordered Manchurian and Hakka noodles and they look really good. Let's hope they taste good as well. Hakka noodles are also good, but I'll suggest to have Manchurian for sure over here. I'm so sorry we couldn't shoot last night because हम बहुत ज़्यादा थक गए थे and started raining as well. But I really hope कि आपको हमारे साथ शिमला पसंद आया होगा। हमें तो बहुत ही पसंद आया and our favorite was definitely झाकू। Exactly बिबू। Basically झाकू जाने के लिए दो method हैं, जिसके पहला method है basically आप पैदल जा सकते हैं चल के, but उसके लिए आपको endurance चाहिए because it will take you around 40 to 1.5 hours चल के जाने के लिए और पूरी step चढ़ाई है वहाँ पे। सेकेंड विच वी विल सजेस्ट यू इज द रोपवे, टेक अ रोपवे, हार्डली 5 minutes लगेंगे जाने में, बट वहां से जो एरियल और पैनोरामिक व्यू आएगा ऊपर का ओवरऑल शिमला का, दैट इज ब्रेथ टेकिंग। और ऊपर जाके तो हनुमान जी के दर्शन हो ही जाएंगे। बाकी बहुत अच्छा है ओवरऑल एंड ये हमारा बेस्ट बेसिकली स्पॉट था शिमला में। सेकेंडली अगर आपके पास थोड़ा बहुत और टाइम है, एक्स्ट्रा 1-2 दिन है, तो आप कुफरी प्लान कर सकते हैं, चैल प्लान कर सकते हैं, बिकॉज शिमला में बेसिकली ज्यादा खुद है नहीं करने के लिए। तो इफ यू हैव एक्स्ट्रा 1 or 2 days देन प्लान फॉर कुफरी और चैल एज वेल। गाइस मेक श्योर यू फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम, हमारा हैंडल है escapewithpj। तो अगर आपको लेटेस्ट अपडेट्स चाहिए, व्हाट इज गोइंग ऑन, वेयर वी आर ट्रैवलिंग, सो फॉलो अस देयर। एंड गाइस इफ यू आर वॉचिंग आवर वीडियो देन प्लीज मेक श्योर यू सब्सक्राइब टू आवर चैनल एज वेल, बिकॉज बहुत सारे हमारे व्यूअर्स हैं जो वीडियोज देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं। सो देन प्लीज मेक श्योर टू सब्सक्राइब द चैनल, हम लोग बहुत मेहनत से वीडियोज बनाते हैं। सो या प्लीज मेक श्योर टू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड स्टे ट्यून्ड फॉर द मोर वीडियोज एंड मेक श्योर टू लाइक एज वेल, कमेंट एज वेल व्हाट यू वुड लाइक टू सी, कहाँ आप हमें जाना देखना चाहते हो, कहाँ घूमना चाहते हो, लेट अस नो एंड या वी विल ट्राई टू गो देयर एंड मेक अ ट्रैवल व्लॉग फॉर यू गाइस। टिल देन बाय बाय।